नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर भागिया फिजियोथेरेपी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये सर्दियों का मौसम चल रहा है और सर्दियों के मौसम में अस्थमैटिक पेशेंट्स के लिए काफ़ी दिक्कतें रहती हैं। अस्थमैटिक पेशेंट्स के लिए सांस लेना या इस मौसम में खांसी होना, कफ होना या उसके साथ साथ चेस्ट का जाम होना, ये काफ़ी दिक्कतें अस्थमैटिक पेशेंट्स को रहती हैं। तो दोस्तों, मैं आपको कुछ ऐसी एक्सरसाइज बताऊंगा कि जो एक्सरसाइज करने के बाद जितना भी पुराना अस्थमा क्यों ना हो, उसको बहुत अच्छा रिलीफ फील होगा और सांस लेने में काफ़ी अच्छी हेल्प मिलेगी। दोस्तों, मैं अगर आपको बता दूं कि जो अस्थमा है वो एक ऐसी डिजीज है कि जिसकी वजह से अगर मैं बात करूं कि हमारा जो श्वास नली होती है या जिसे हम एयरवेज बोलते हैं, जहां से सांस आना जाना होता है, वहां सर्दियों के मौसम में थोड़ा इन्फ्लेमेशन हो जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में थोड़ी दिक्कत आती है। और उस सांस लेने की दिक्कत के चलते ही सर्दियों में अस्थमैटिक पेशेंट्स काफ़ी परेशान रहते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको एक्सरसाइज जो बता रहा हूँ वो एक्सरसाइज आप घर पे ही कर सकते हो। कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल एक्सरसाइज नहीं है और इससे आप बहुत अच्छा रिलीफ पा सकोगे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, आइए देखते हैं एक्सरसाइज। एक्सरसाइज में दोस्तों आपने क्या करना है, पहले फर्स्ट एक्सरसाइज में से सीधे बैठ जाना है और सीधे बैठते हुए आपने सांस अपने नाक से लेना है और 5 से 10 सेकंड जो भी आप होल्ड कर सकते हो सांस होल्ड करना है और उसके बाद मुंह से सांस छोड़ देना है। जैसे हम मोमबत्ती बुझाते हैं ऐसे छोड़ देना है। कैसे करना है मैं आपको बता रहा हूं। जैसे सांस मैंने लिया, होल्ड कर लिया, और फिर छोड़ दिया। सांस लिया, होल्ड किया और फिर छोड़ दिया। ऐसे इस एक्सरसाइज की 15 रेपिटेशन हम कर सकते हैं। हम दिन में 2 टाइम कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सेकंड एक्सरसाइज, इसी एक्सरसाइज को इंप्रूव करना जिसे हम डीप ब्रीथिंग बोलते हैं, वो है सेकंड एक्सरसाइज। उसमें क्या करना है, आपने जब भी आपने सांस लेना है, नाक से सांस अंदर की तरफ आप खींचोगे और हाथ आपके ऐसे ऊपर की तरफ जाएंगे और जैसे जैसे सांस छोड़ोगे हाथ आपके नीचे की तरफ आ जाएंगे। इस एक्सरसाइज में क्या होगा कि जो आपके ब्रीदिंग एक्सरसाइज के साथ साथ जो ये आपके मसल्स हैं, जो अपर चेस्ट के मसल्स हैं या जो ये सारा एरिया है, ये सारे मसल्स वर्क करेंगे और इसके साथ साथ इनमें भी स्ट्रेंथ आएगी। तो क्या करना है दोस्तों, नाक से सांस लिया, हाथ ऊपर की तरफ गए और उसके बाद कुछ सेकंड होल्ड करने के बाद दोस्तों इस एक्सरसाइज की भी आप 15 रेपिटेशन कर सकते हैं और दिन में 2 टाइम कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों तीसरी एक्सरसाइज में क्या करना है, आपने सांस लेना है, सांस लेने के बाद आपने सांस होल्ड करना है और फिर छोड़ देना है सांस। और जब आप सांस छोड़ोगे उसके बाद आपने ऐसे नाक बंद करना है ऐसे और इसको होल्ड करना है आपने और उसके बाद फिर सांस लेना है। कैसे, सांस लिया, होल्ड किया और फिर सांस छोड़ दिया और फिर नाक बंद कर लिया। यहां से नाक छोड़ा, फिर सांस लिया, फिर सांस छोड़ दिया, फिर नाक को बंद किया। तो दोस्तों, ये है कुछ एक्सरसाइज जिन एक्सरसाइज को करने के बाद अस्थमा जितना भी हो, जो भी अस्थमैटिक पेशेंट्स हैं, उनको सांस लेने में खास करके सर्दी में बहुत अच्छी हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों, हमारे चैनल की वीडियोस आपको कैसी लग रही है प्लीज हमें कमेंट करके बताएं और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।